गाइस नमस्कार, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। दोस्तों मैं हूं तरुण और आप देख रहे हैं वाईटी फार्मा यूट्यूब चैनल। गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 3 ऐसे कफ सिरप के बारे में जो कि आपकी किसी भी प्रकार की सूखी खांसी को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे इस सिरप के क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होने वाले हैं, इस सिरप को हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इस सिरप की एक्चुअल प्राइस क्या है और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि ये जो सिरप होने वाली है इसकी डोज क्या है और कितनी है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो बिना किसी देरी के चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस हमारी लिस्ट की जो सबसे पहली मेडिसिन होने वाली है वो होने वाली है बेनाड्रिल सिरप। दोस्तों ये जो बेनाड्रिल सिरप है, सबसे पहले बात करें अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें आपको डाइफेहाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट के साथ में इथेनॉल देखने को मिल जाता है। फ्रेंड ये 3-4 प्रकार के जो इंग्रेडिएंट्स आपको अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यही सारे इंग्रेडिएंट्स आपको इस सिरप में मिलाए गए हैं। फ्रेंड अब इस सिरप का इस्तेमाल हम कहाँ कर सकते हैं? अगर दोस्तों आपको सूखी खांसी आ रही हो, गले में खराश हो रही हो, या फिर कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम रात को सोते हैं अक्सर रात वाली खांसी हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है, तो उस सभी को ठीक करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये थोड़ी सी महंगी है दोस्तों। 170 रुपये के आसपास ये सिरप आपको बेनाड्रिल देखने को मिल जाती है 100 ml की बॉटल। दोस्तों ये 100 ml और 60 ml दोनों ही डोज में उपलब्ध है, तो आप अपने कंफर्ट के हिसाब से जो चाहें उसे ले सकते हैं। अब इसके डोज के बारे में बात करें गाइस, तो ये लगभग एडल्ट में 5 से 10 ml दिन में 2 टाइम सुबह तथा शाम खाना खाने के बाद लिया जाता है। दोस्तों किसी किसी केसेस में हर किसी का कंडीशन अलग होता है, पेशेंट का वेट अलग होता है, तो उस हिसाब से आपका डॉक्टर आपको हो सकता है कि TDS यानी दिन में 3 बार भी लेने की सलाह दे सकता है। मगर कोई भी सिरप लेने से पहले या कोई भी डोज अपने आप निर्धारित करने से पहले एक बार अपने फार्मासिस्ट और डॉक्टर से संपर्क जरूर करिए। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मेडिसिन की तरफ। फ्रेंड हमारी लिस्ट की जो अगली सिरप होने वाली है वो होने वाली है कोरेक्स सिरप। जी हाँ दोस्तों, ये कोरेक्स सिरप बहुत ही इफेक्टिव सिरप मानी जाती है हम सभी की खांसी को ठीक करने के लिए। फ्रेंड बात करें अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की, तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसके अंदर भी आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ में क्लोरफेनामाइड मैलेट देखने को मिल जाता है। फ्रेंड ये भी एक प्रकार की सूखी खांसी को ठीक करने वाली सिरप होती है। इसका भी काम दोस्तों, अगर आपके अंदर खांसी कंटिन्यूसली बन रही है, खांसते खांसते आपको उल्टी आ जा रही है, या फिर ऐसे में आपने बहुत सारे सिरप का इस्तेमाल किया मगर आपको रिस्पांस देखने को नहीं मिला, तो आप बेसिकली इस सिरप की तरफ बढ़ सकते हैं। ओवरऑल दोस्तों बात करें, ये जो सिरप है दोस्तों वो ऑल इन वन सिरप है। कई कई कंडीशंस में अगर आपको एलर्जी हो जाती है, बार बार छींक आती है, तो उस कंडीशंस में भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके प्राइस के बारे में बात करें फ्रेंड, तो ये 159 का आपको 100 ml की बॉटल देखने को मिल जाती है, जो कि बेनाड्रिल से थोड़ी सी सस्ती मानी जाती है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले मेडिसिन की तरफ। फ्रेंड हमारी लिस्ट की जो अगली मेडिसिन होने वाली है वो होने वाली है जेडेक्स कफ सिरप। मैं आप सभी को बता दूं, इस वीडियो में मैंने जितने भी, चाहे वो कोरेक्स हो, बेनाड्रिल हो या जेडेक्स सिरप हो, जितने भी सिरप बताए वो सारे के सारे सिरप बहुत ही जेन्युइन ब्रांड के होने वाले हैं। कोई भी लोकल या जेनरिक मेडिसिन आपको देखने को नहीं मिलेगा इस वीडियो में। दोस्तों अब बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, तो फ्रेंड इसमें आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ में क्लोरफेनामाइड मैलेट देखने को मिल जाता है, यानी सेम टू सेम कोरेक्स वाले कॉम्बिनेशन को भी आप इस कॉम्बिनेशन में देख सकते हैं। फ्रेंड देखिए, अब तीनों सिरप जो है कि सूखी खांसी के लिए इस्तेमाल की जाती है, और सबसे बड़ी बात दोस्तों, अगर आपको कोरेक्स नहीं मिलता, अगर आपको बेनाड्रिल नहीं मिलता, तो आप जेडेक्स की तरफ रुख कर सकते हैं। आपके अपने एरिया में जो भी आपको मेडिसिन इन तीनों में से उपलब्ध हो, वो मेडिसिन आप अपने यहाँ जरूर ले लीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जो सिरप होने वाली है ये आपकी हर प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव सिरप मानी जाती है। फ्रेंड बात करें अगर जेडेक्स सिरप के प्राइस की, तो यह कोरेक्स और बेनाड्रिल सिरप से भी थोड़ी सी महंगी आती है। ये दोस्तों 100 ml की जो बॉटल है वो लगभग 197 रुपये के आसपास देखने को मिल जाती है, क्योंकि दोस्तों ये सिरप बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब काम करती है आपकी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए। फ्रेंड आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ऐसे ही अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिए। मिलते हैं आपसे इस एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।